हेलो गाइस, वेलकम बैक कर यूट्यूब चैनल। सो गाइस, अभी रात के 12 बज रहे हैं और आप लोग देख रहे हैं कि मेरे हस्बैंड सो रहे हैं। और गाइस, आज मैं इनके साथ करने वाली हूँ स्नोरिंग प्रैंक। बहुत दिन पहले मतलब कि ये मेरे साथ स्नोरिंग प्रैंक किए थे और आज मैं लेने वाली हूँ उसी का बदला। तो गाइस, ये मेरा जो प्रैंक है वो रिवेंज प्रैंक होने वाला है। तो गाइस, वीडियो पर लास्ट तक बने रहिएगा, बहुत ही मज़ा आने वाला है। और गाइस, मेरा एक छोटा सा प्रैंक अगर आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ मेरे इस प्रैंक को, इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अरे यार, यार क्या बोल रही है? अरे क्या कर रही है? अरे तेरा नाक काहे बज रहा है? मेरा दिमाग खराब मत करना, तो तेरा नाक को जाम कर दूंगा। दिमाग खराब कर रही है। जानबूझ के कर रही है क्या? क्या है? अच्छा, तू नाक क्यों बजा रही है? मैं कहाँ नाक बजा रही हूँ? पागल हो गई हो? मैं कभी नाक बजाती हूँ? चुप सोने दो मुझे। देख बेटा, बजा रही होगी तो चुपचाप सो जा। तो अगर मेरा नींद हराम हुआ ना तो तू भी समझ लेना। सोने दो ना यार, क्या नाटक लगा के कुछ। A few moments later. अबे यार, ये दिमाग खराब हो रहा है ना, मैं बता दूँ।
खराब कर दिया। फालतू मेरे को नहीं अच्छा लगता यार, 12 बज रहा है, दिमाग खराब कर रही है। देखो मेरे दिमाग मत खराब कर, मैं बता दे। इसकी गारंटी मैं नहीं दे सकता। सो रहा हूँ। पक्का इस बार नहीं करूंगी, पक्का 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 नहीं करूंगी ना। इतने जोर जोर से मार रहे हो, आपके हाथ से थोड़ा सा भी ऐसे करते हो तो लग जाता है। मेरे तो सोने से दिमाग मेरा मत खराब अच्छा, कर। और जब भी आप करते हो तब? मैं क्या करता हूँ? जब भी आप करते हो तब क्या? नहीं, मैं क्या किया हूँ? आप ऐसे मुझे रात रात भर परेशान करते हो, मेरे साथ प्रैंक करते हो, तो मैं भी प्रैंक कर रही थी, समझ में आया? क्या आप मेरे साथ ऐसा करो चलेगा? मैं नहीं कर सकती। पड़ गया चाटा। आप धीरे से भी मारते हो तो भी पड़ जाता है। देखो यार, रात में ना सब नहीं किया करते हैं। अच्छा, ये अक्सर मैं बोलती हूँ, इस बार मैं ट्राई की हूँ, आपको परेशान की हूँ, समझे? चल ठीक है, सो हटो जो। तो गाइस मुझे चाटे पड़ गए। तो चलिए गाइस, अगर आप लोगों को मेरा एक छोटा सा प्रैंक पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरा इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपना प्यार बनाए रखिए।